गंजाम और गजपति जिला बात्या विपन्नों ब्रह्मपुर महानगर निगम पक्षर बहु सामग्री रिलीफ आकार में पठाई। ब्रह्मपुर महानगर निगम कमिशनर चक्रवर्ती सिंह राठौर सूचना अनुसार महानगर निगम पक्षर चूड़ा गुड़ बिस्कुट पानी बोतल मोहम्बती दियासिरी 3363 सुखिला खाद्य पकेट 2 लाख पानी पाउच गजपति जिला बन्या विपन्न को पठाई बेले ग्राम्य जल जोगाण और परिमल विभाग पक्षर 40,000 पानी पैकेट पठाई। आस्का भंजनगर और गजपति जिले में यह रिलीफ बंटन करा जाउछि। रिलीफ पैकेट गुड़िक बिजू पट्टनायक कल्याण मंडप परिसर में प्रस्तुत करा जाउछि। निगमर एपरी कार्य को साधारण रे स्वागत करा जाइछि। खोद कमिशनर एही कार्य को अधिक गुरुत्व दैछन्ति। अरे बस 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 आमर साइड रे काली पर्यंत आम आस्का पुरुषोत्तमपुर को पठाए थे फ्रॉम काली ठारू आम गजपति भी आरंभ करदेलु। आबे अब गंजाम रे स्थिति टिके भल अच्छी। गवर्नमेंट वी हैव मूव आपण प्रत्येक जगह आम रंधाई देउछु खाइबार पदार्थ। गजपति रे टिके असुविधा आसुछि तांपई आम एठियो कलेक्ट करिकि से पैकेट करिकि एठियो पठाउछु गजपति पाई। आज आम पाखापाखि 10,000 पैकेट पठाइबु खाद्य पदार्थ रे। काली आम 3,363 पैकेट पठाइलो। सेठी 3-3 केजी चूड़ा करके पठाई। आज ही आमको क्योंकि और फार फ्लंग एरिया पठाइबार अच्छी नंबर ऑफ पीपल बढ़ाइबार अच्छी। आज 1 केजी रे गोटे केजी चूड़ा ता संगे गुड़ 2टा बिस्किट पैकेट गोटे पानी रा बॉटल और दिया सलाई और कैंडल आम से नहीं कि पठाउछु। 10,000 पैकेट्स आज ही रेडी करके आम गजपति पठाबू। काली पाखापाखि 2,60,000 आम पानी रे पाउच पठाइलु। आज ही आम चेष्टा करूछु और एठियो नहीं कि पाखापाखि 2 लाख पैकेट और पानी रे पठाइबू।